नमस्कार दोस्तों, आज ये हमारा कीबोर्ड है जिसकी कुछ की काम वर्क नहीं कर रही हैं। इसको हम ठीक करेंगे और ये टूट भी गया है तो इसको जोड़ेंगे भी। तो सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है और ये जो रबर की ये आपको की दिख रही हैं, इनको निकाल लेना है एक एक करके। सबको निकाल लीजिए। इस तरह से। चलिए पहले हम इसको, ये टूट गया है, पहले इसको जोड़ लेते हैं। तो तब तक ये फिक्स हो जाएगा और उसके बाद फिर अपन की जो वर्क नहीं कर रही है उनको ठीक करेंगे। तो मैं यहाँ पे फेविक्विक का इस्तेमाल कर रहा हूँ और सबसे पहले हम इसको साफ़ कर लेंगे। अच्छे से साफ़ करेंगे और इसको हम फेविक्विक से जोड़ लेंगे। अब हम इसकी की जो काम नहीं कर रही है उसके लिए हम इसको भी अच्छे से साफ़ करना है। सारी की निकाल लेना है और ब्रश की सहायता से इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। प्रॉपर साफ़ करना है, एक एक के अंदर साफ़ करना है। सभी तरफ से अंडरग्राउंड भी साफ़ करना है। ब्रश को घुमा के अच्छी तरीके से साफ़ करना है और इनको साफ़ इनको अच्छी तरह से साफ़ करना है। आसपास कहीं पर भी डस्ट नहीं रहने पाए। इसमें बहुत सारी डस्ट जम जाती है तो जिसकी वजह से की वर्क नहीं करती है। तो इसको हम अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए हमारा जो है कीबोर्ड अब काफ़ी साफ़ लग रहा है पहले की अपेक्षा। तो दोस्तों इस तरह से प्रॉपर तरीके से सफाई कर लेनी है और इसका जो पत्ता था उसको भी साफ़ करेंगे। इसके बाद इसको ऊपर से भी साफ़ कर लेंगे और ये देखिए इसमें काफ़ी डस्ट निकली है। इस प्लेट को भी साफ़ कर लेंगे। और इसका जो पत्ता था उसको भी अब साफ़ करेंगे। तो इसको भी ब्रश की सहायता से क्लीन कर लेंगे और इसको कस देंगे और इसको बंद कर देंगे। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू।